बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बोर गिमी के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, बोर गिमी यानी आंतों में गैस का इकट्ठा होना, यानी अकोमुलेशन ऑफ गैस इन इंटेस्टाइन। इन दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पेट में या आपके इंटेस्टाइन में गैस जो है ना वो इकट्ठी होती है, इसमें पेशेंट को कौन कौन से साइन और सिम्टम देखने को मिलते हैं और वो कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से इंसान के पेट में जो है ना गैस की अकोमुलेशन जो है ना वो हो जाती है। और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि बोर गिमी, जो कि हमारी आंतों में, हमारे इंटेस्टाइन में गैस के इस्तेमाल से होने वाली अलामत या हो उसकी रीजन के ये बहुत ही अच्छा वर्क करती हैं। दोस्तों, ये तमाम इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। दोस्तों, बोर गिमी यानी हमारी आंतों में गैस का इकट्ठा होना या अकोमुलेशन ऑफ गैस इन इंटेस्टाइन। दोस्तों, तो ये हमारी इंटेस्टाइन में गैस की वजह से या हमारे जो माया फ्लूइड होता है उसकी हरकत के बाद होने वाली आवाजें होती हैं, जो कि हमें आमतौर पर गुड़गुड़ाहट या फिर बिलबिलाहट की शक्ल में जो है ना वो सुनाई देती हैं। जब इंसान किसी तन्हाई में या इंसान जब लेटता है उस वक्त उसको अपने पेट में जो है ना ये आवाजें जो है ना वो सुनाई देती हैं। दोस्तों, ये नॉर्मल भी होती हैं और इसके पीछे कुछ रीजन भी हो सकती हैं। इन दोस्तों, ये आम हालात में अगर आपके पेट में गुड़गुड़ाहट या फिर बिलबिलाहट जैसी आवाजें होती हैं जब इंसान लेटता है, दोस्तों ये आमतौर पर हमारे इंटेस्टाइन में फ्लूइड की हरकत या फिर गैस की हरकत के बाद जो ना होने वाली ये आवाजें होती हैं, जो जिसको हम बोर गिमी कहते हैं। दोस्तों, ये आम भी होती हैं और इसके पीछे कुछ रीजन भी हो सकती हैं। दोस्तों, ये एक कुदरती अमल होता है और कभी कभार ये हमारे हाजमे की या आंतों की बीमारी की वजह से भी ऐसा हो सकता है। दोस्तों, नॉर्मल वजूहात में इसकी जो आवाजें होती हैं वो हाजमे के दौरान जो गैस और माया जो हरकत करता है उसकी वजह से भी ये आवाजें जो है ना आपको सुनाई दे सकती हैं। और उसके बाद दोस्तों, जब इंसान को भूख लगती है तो उसके वक्त भी जो आंतों की हरकत होती है वो नॉर्मल रूटीन से थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है, तो उसकी वजह से भी ये आवाजें जो है ना आपको सुनाई दे सकती हैं। और दोस्तों, उसके बाद जब खाना खाने के बाद हमारी आंतों की पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट होती है तो उस वक्त भी ये आपको आवाजें जो है ना वो सुनाई दे सकती हैं। ये नॉर्मल सिचुएशन में ये आवाजें आपको इस तरह सुनाई देगी। लेकिन दोस्तों, आपको खाना खाने के बाद भी सुनाई दे सकती हैं, खाना खाने से पहले भी सुनाई दे सकती हैं, और उसके जब हमारे इंटेस्टाइन में, हमारे पेट में जो गैस या फिर फ्लूइड हरकत करता है तो तब ये आवाजें जो है ना वो सुनाई दे सकती हैं। और उसके बाद दोस्तों, कुछ वजूहात की वजह से भी आपको ये चीज जो है ना देखने को मिलती है, यानी जो हमारी इंटेस्टाइन में अकोमुलेशन ऑफ गैस जो ना वो हो जाती है। दोस्तों, इसमें सबसे पहले ही रीजन होती है वो होती है इंडाइजेशन। यानी अगर आपका इंडाइजेशन ठीक नहीं है, यानी खुराक अच्छे से हजम नहीं होती, तो उसकी वजह से भी आपको ये चीजें जो है ना आपको बोर गिमी जो है ना इस डिजीज का इशू देखने में आ सकता है। और उसके बाद दोस्तों, गैस ज्यादा बनना जिसे हम फ्लैटुलस कहते हैं, तो उस डिजीज में भी आपको ये चीज जो है ना आपको देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, दस्त या फिर आंतों में इन्फेक्शन के बाद भी ये चीज आपको देखने को मिल सकती है, जिसे हम गैस्ट्रोएंटेराइटिस कहते हैं। यानी अगर आपको बहुत ज्यादा सीवियर डायरिया है या फिर आंतों में इन्फेक्शन है तो उस वक्त भी आपको ये चीज जो है ना देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम की वजह से भी आपको ये चीज जो है ना आपको देखने को मिल सकती है। और उसके बाद अगर आपको ग्लूटेन एलर्जी है तो उसकी वजह से भी आपको ये चीज जो है ना देखने को मिल सकती है। या फिर अगर आपको बड़ी आंत का इन्फेक्शन है जिसे हम कोलाइटिस कहते हैं तो उसकी वजह से भी ये चीज आपको देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, बहुत ज्यादा कॉन्स्टिपेशन की वजह से या बहुत ज्यादा पानी वाले दस्त की वजह से भी आपको ये चीज जो है ना वो पेट में आपको आवाजें जो है ना वो सुनाई दे सकती हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी चंद अलामत के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी अलामत होती है जो कि बोर गिमी में आपको महसूस की जा सकती हैं। दोस्तों, इसमें सबसे पहले पेट में आपको दर्द जो है ना वो महसूस हो सकता है, या फिर पेट में मरोड़ की कफी जो है ना आपको वो महसूस की जा सकती है। और उसके बाद दोस्तों, आपको बहुत सीवियर किस्म का डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेशन का सिम्टम आपको देख सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों,
पेट का फूलना या फिर जो है ना बहुत ज्यादा गैस का बनना, इसका सिम्टम आप देख सकते हैं। या फिर दोस्तों आपका वजन जो है ना उसमें बहुत ज्यादा कमी जो है ना आप देख सकते हैं। या फिर आपको लॉस ऑफ एपिटाइट का सिम्टम जो है ना आप देख सकते हैं। या फिर दोस्तों इसमें नोजिया और वोमिटिंग का सिम्टम आप जो है ना महसूस कर सकते हैं। दोस्तों ये चार पेक्यूलियर सिम्टम थे जो कि आपको बोर गमी डिजीज में महसूस किए जा सकते हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूँ जो कि बोर गमी डिजीज में बहुत ही अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, वो होती है लाइकोपोडियम। दोस्तों लाइकोपोडियम ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब आपको बहुत ज्यादा कॉन्स्टिपेशन हो और उसके साथ बहुत ज्यादा गैस जो है ना वो पेट में बनती हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन लाइकोपोडियम बहुत ही अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, वो होती है र्यूमैक्स। दोस्तों र्यूमैक्स बहुत ही अच्छे तरीके से आंतों के इन्फ्लामेशन को खत्म करती है। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है जेट्रूफा। दोस्तों जेट्रूफा होम्योपैथिक मेडिसिन बोरगमी की बहुत ही अहम मेडिसिन है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि बोरगमी डिजीज में बहुत अच्छा वर्क करती हैं, जो कि एज पर सिम्टम या एज पर डायग्नोज के बाद जो है ना वो रिकमेंड की जाती हैं। दोस्तों मेरी सबसे गुजारिश है कि कोई भी मेडिसिन आप सेल्फ प्रैक्टिस के तौर पर इस्तेमाल ना करें, आप नजदीकी किसी डॉक्टर की गाइडेंस में जो है ना वो इस्तेमाल करें। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।